बैठने में तकलीफ? बैठने में तकलीफ हो। और क्या तकलीफ है? बस बैठने में, उठने में, चलने में। कितने दिन से? ये 2 दिन हो गए। क्या हुआ था? वजन उठाया था? वजन उठाया था। उससे क्या हुआ? उससे ये कोई चटक गया लग रहा है। ये अभी हमने जो कायरो किया उससे कैसा रहा अभी? अभी थोड़ा ठीक लग रहा है। कितना? अभी 50% ठीक हुआ है। ओके, चल के दिखाइए। बस वापिस आ जाइए, बैठना है।